भाई साहब ये क्या बना दिए ले बंदे ले। मेरी मलाई टंगड़ी, ये लसानी टंगड़ी, ये कर्रा, ये चिकन टिक्का, ये मलाई टिक्का। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ बर्पिंग गर्ल्स। और आज भी हम रक्षाबंधन स्पेशल के लिए आए हैं एक बेहद ही स्पेशल गेस्ट के साथ, वो भी ना बड़े ही फूडी हैं। और उनके बारे में मैं एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूं, उनका नाम है दिल से फूडी और वो अपना सारा का सारा फूड ट्राई करते हैं स्ट्रीट्स पे। पर इंटरेस्टिंग बात ये है कि आज हम लोग उनके घर जाएंगे और रक्षाबंधन का एक स्पेशल रेसिपी शूट करेंगे उनके फैंस के लिए, हमारे फैंस के लिए अगर है तो। लेकिन वी विल सेलिब्रेट दिस फेस्टिवल विद करण दुआ, दिल से फूडी, जो कि एक बहुत फेमस यूट्यूबर है, इंस्टाग्राम पर्सनालिटी है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, वेरी फेमस एंड पॉपुलर अमंग द मिलेनियल्स। आई फॉलो हिज कंटेंट, मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। और खाना देख के ही जो वो बनाते हैं, क्योंकि लॉकडाउन में वो घर से ही बहुत सारी रेसिपीज शेयर कर रहे थे, तो मेरे मुंह में तो पानी आ गया। और देखना ये इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो आज हमारे लिए और हमारे फैंस के लिए वो स्पेशल क्या बनाने वाले हैं। तो चले। हम लोग आ गए हैं करण के किचन में। तो हम सीखने वाले हैं कि वो आज अपना स्पेशल पनीर बटर मसाले का रेसिपी हमें कैसे बताते हैं। एंड व्हाट इज स्पेशल अबाउट पनीर बटर मसाला? पनीर बटर मसाला पहली बात तो जो मैं बनाता हूँ वो एकदम ऐसा लगता है जैसे कि बाहर से मंगाया हुआ है। अच्छा, तो रेस्टोरेंट स्टाइल ऐसा लगता है और काफ़ी बढ़िया सा है, और मक्खन डाल के क्रीम डाल के रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे बाहर का होता है ना। और आजकल तो लोग वैसे भी इतना मिस कर रहे हैं इस लॉकडाउन की वजह से, तो इसीलिए यही एक स्पेशल है। और दूसरी चीज़, इंग्रेडिएंट जो है वो बहुत कम डलते हैं, सिर्फ मेन इंग्रेडिएंट टमाटर प्याज का मसाला है और अदरवाइज सिर्फ पनीर है, दैट्स इट। तो सबसे पहले डालेंगे ऑलिव ऑयल, 3 से 4 चम्मच आप लेंगे ऑलिव ऑयल। थोड़ा सा डालेंगे ज़ीरा। तो अब इसके हम डालेंगे 2 प्याज बारीक कटे हुए, फाइनली चॉप अनियंस, और इसको हमारे को सॉटे करना है जब तक कि अनियन जो है वो अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। मैं पूरा नमक डाल देता हूँ जितना भी सब्ज़ी में डालना होता है। अदरवाइज़ आपको मैं एक टिप दे रहा हूँ कि आप सिर्फ हाफ़ ही नमक डालें, क्योंकि अगर बाद में ज़्यादा डालिएगा तो फिर निकलेगा नहीं। तो ये डालेंगे पहले हम रेड चिली पाउडर। अब मिर्ची और नमक बंदा अपने हिसाब से ही डालता है, तो मैंने ये 1 टीस्पून डाला है, तो ये थोड़ा छोटा है तो इसलिए आप समझ लेना। और हल्की सी पिंच ऑफ हल्दी, ये थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया मिर्ची धनिया पाउडर, एंड ये है किचन किंग। तो अब इसके अंदर मैं पानी नहीं डालूँगा क्योंकि टमाटर अपना पानी अपने रिलीज़ करेगा, तो उसी के साथ पक जाएगा ये। अब एक मेन इंग्रेडिएंट है इसके अंदर जो ये मैं डालता ही हूँ, अपनी हर सब्ज़ी के अंदर डालता हूँ, 1 चम्मच के करीब देसी घी, खुशबू और टेस्ट के लिए। माँ का प्यार। यस, देसी घी। 3 से 4 मिनट के लिए बस, धीमी आंच पे। पूरे देश को पता है कि मैं क्या है आपका अमूल बटर रिलेशन? कुछ नहीं है, सिर्फ प्यार है, बचपन का प्यार। ये ज़्यादा नहीं डालूंगा क्योंकि इसके अंदर नमक होता है, ज़्यादा नहीं डालेंगे, मुश्किल से 2 बड़े चम्मच ले लो। ये इस डिश का मेन, मतलब कि क्रीम नहीं होगी तो फिर मज़ा नहीं आएगा ना। बहुत सारी नहीं, बस फ़िलहाल बस। मैं देख रहा हूँ दोनों को क्यों बोल रही कि आज ही वेट बढ़ा देना। नहीं, मुझे तो कोई टेंशन नहीं है। तो अब इसे करेंगे एक फाइनल मिक्स बढ़िया सा, और इसके साथ खिलाऊंगा आपको मैं गर्मा गर्म लच्छा पराठा। तो लच्छा पराठा तो हर कोई मतलब कि खा लेता है, बट एक्चुअली में लच्छे पराठे के अंदर मेन चीज़ जो होती है ना, वो होता है इसका पेड़ा कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको सिर्फ रोटी बेलनी है बस, और कुछ नहीं करना। ज़रूरी नहीं है कि गोली बेले, जैसी मर्जी आप बेल सकते हो। ये इसलिए लगाते हैं ताकि जो इसकी लेयर्स है वो खुल जाए, चिपके ना। तो इसीलिए इसको पहले थोड़ा सा हाथ से फैलाया, ये उठाया, सूखे आटे में डाला,
इस सूखे आटे की वजह से लेस जो है वो चिपकेगी नहीं जब इसको फोल्ड करेंगे, जब ये तवे पे बनेगा। अब आ गया इसका कैसे बनता है लच्छा। तो एक तरफ से इसको पकने दो 2 या 3 मिनट और फिर इसको पलट दो। अब यहाँ पर भी लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल। तो ये हो गया हमारा लच्छा पराठा। अभी कंप्लीट कर देता हूँ उसको मैं। पकड़ा, ये हो गई मल्टी लेयर्स और साथ में गर्मा गर्म पनीर बटर मसाला। ये रहा जी आपका पनीर बटर मसाला। प्रियंका नहीं है इसलिए मैं मसाला नहीं, इसको सिर्फ पनीर खिलाया मैंने। सो करण टेल मी, रक्षाबंधन आपका मतलब क्या सेलिब्रेट होता है? क्या कोई स्पेशल मोमेंट्स रहते हैं? ऐसे कुछ नहीं है, बट हाँ ये है कि लाइक जैसे कि हमारा जैसे फैमिली, मेरी जॉइंट फैमिली है, तो चाचे ताए लड़की जितनी भी लड़की होती है ना, लाइक हमारी कज़न सिस्टर, तो वो सब एक दूसरे को राखी बांधते हैं। लाइक मेरे को राखी बांधेंगे, नॉट ओनली सिर्फ मेरी बहन पर बाकी कज़न भी बांधती है। आपका जैसे दिल से फूडी का आइडेंटिटी है स्ट्रीट फूड, तो लॉकडाउन में कितनी तकलीफ हुई? फोकस तो बाहर के फूड पर रहता है कि भाई गेट टुगेदर है फैमिली का, तो बाहर से छोले भटूरे कभी आ गए या समोसे ऐसी चीज़ आ गई। बट अब तो लॉकडाउन है और बाहर का लोग अवॉइड कर रहे हैं, तो इसीलिए फिर हम घर पे बनाएंगे इस बार। तुम कितने टाइम से बना रही हो खाना? बना रही हो? सॉरी प्लीज, मम्मी देखेगी ये वीडियो। रोज मुझे कुछ नहीं आता बनाना। छुट्टियां मनाने गई थी और ऐसा फंसी थी ये बॉम्बे, एंड आई नो मुझे रोज ये लंच ब्रेकफास्ट डिनर तीनों टाइम मेरे पास व्हाट्सएप आता था, आज मैंने ये बनाया, आज मैंने ये बनाया है। अब क्या करें, बॉम्बे गर्ल्स भी लॉकडाउन में अलग अलग थे और मिल नहीं पा रहे थे, तो हम ऐसे अपना वर्चुअल फूड रिलेशनशिप जारी रखेंगे। अमूल मक्खन, अमूल क्रीम, अमूल ऐसा क्या प्यार है, क्या रिश्ता है अमूल में? ऐसा कुछ नहीं है, बचपन से अमूल बटर ही खाया तो वो टेस्ट बैठ गया है, बात ये है। और दूसरी चीज़ ये, कई लोग बोलते हैं कि जानबूझ के अमूल बटर बोलते हैं यहाँ मिल रहा है। अरे अमूल बटर इतना महंगा थोड़ी आता है, कोई भी बंदा यूज़ कर सकता है, एंड एवरीबडी नोज कि टेस्ट है उसमें, तो इसलिए लोग वही डालते हैं, सिंपल। ऐसा कोई मेरे चाचा ताया मामा की थोड़ी है, कोई फैक्ट्री नहीं है अमूल बटर की। अच्छा कभी दुख हुआ कि किसी शॉप पे आप खा रहे हो, वहाँ अमूल बटर क्रीम मिला तो मतलब इसे दिल एकदम हाँ हुआ है। एक बार मायापुरी में छोले भटूरे खाए, छोले कुलचे खाए थे, देन ही एडेड न्यूट्रीलाइट, तो मैंने बोला अरे यार मतलब थोड़ा सा टेस्ट कम हो गया। इट्स नॉट स्पॉन्सर वीडियो। Hi Amul guys, if you're looking at this video, प्लीज कॉन्टैक्ट अस। पूरी दुनिया पनीर बटर मसाला खाएगी रक्षाबंधन पे, and so we finally are going to end our conversation on that note. हाँ, क्योंकि अब मुझे बहुत भूख लग रही है, अब हम पैकअप करेंगे, खाएंगे बैठ के। And happy रक्षाबंधन। हैप्पी रक्षाबंधन गाइस। From all of us, have fun, बहुत मजे करिए और कोरोना पे सेफ रहिए, घर पे खाना बनाइए, पूरा रेसिपी देखिए, एंड डू लाइक द वीडियो, शेयर, सब्सक्राइब, क्योंकि ये बोलना बहुत जरूरी होता है। इनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, हमें भी सब्सक्राइब करें, और अगर डिश बनाए तो हम लोग को टैग भी करें। बहुत ज्ञान हो गया, बाय बाय, टेक केयर। ABP न्यूज आपको रखे आगे।